बड़ी खबर आ रही है मुंबई से, जहां बढ़ते कोविड केसेस के दौरान पहली खांसी आते ही युवक रिंग लाइट और ट्राइपॉड खरीद लाया ताकि इस लॉकडाउन में फिर से इन्फ्लुएंसर बनने का चांस मिस ना हो जाए। दरअसल पिछले लॉकडाउन में युवक के एक दोस्त समेत बहुत से लोग तेरी काली काली अखियां गाने पर मुंडे हिलाकर फेमस हो गए। वहीं युवक ने पूरा लॉकडाउन कमेंट्स में उनका मजाक उड़ाने में निकाल दिया और आज जहां युवक का दोस्त दुबई में घर ले चुका है, वहीं युवक की सैलरी इतनी कम है कि वो घर का किराया भी ईएमआई से चुकाता है। ऐसे में जब युवक को लगा कि फिर से लॉकडाउन लग सकता है तो उसने भी इन्फ्लुएंसर बनने की तैयारी शुरू कर दी। फॉक्सी से बात करते हुए युवक ने कहा, मेरा इन्फ्लुएंसर दोस्त क्या कहता था, क्या हो तुम? इस लॉकडाउन के बाद मैं उससे कहूंगा तू क्या है बे। फिलहाल उसकी बातों में आकर फॉक्सी संवाददाता भी रिपोर्टिंग छोड़ इन्फ्लुएंसर बनने के लिए उसके साथ डांस की प्रैक्टिस कर रहा है।